दोस्तों कार पूरी लड़ गई है, पलट गई है कार। एक्सीडेंट हो गया इसका। ये देखो इसके पुट्टी उट्टी डाल दिए हैं, इधर बना रहे हैं पुट्टी से इसको। पूरा गाड़ी पलट गया था, पिलर विलर पूरा दब गया है। अभी डेंट करवाना बाकी है। जहाँ जहाँ डेंट हुआ है वहाँ पुट्टी का काम चालू है। अभी ये इस साइड भी पूरा बंद हो गया है। इसका कांच पूरा चूर चूर हो गया है। गाड़ी के अंदर सब सामान रखा गया है निकाल करके। अब पूरा डेंट पेंट करना है। पूरा वीडियो डालेंगे। अभी ये शॉर्ट वीडियो आपको दिखाने के लिए डाल रहा हूँ।